गुजराती नंबर वन न्यूज चैनल जी 24 का लाख हूं आपनी साथे ख्याति सुप्रथम वात कोरोना थी गुजरात में इमरजेंसी की स्थिति कोरोना महामारी थी वकरेली स्थिति ना कारणे गुजरात में इमरजेंसी जेवी स्थिति उभी थई होवानुं हाईकोर्टे एक मोटू तारण लगाव्युं छे अने राज्य में कोरोना ना वधता आंकड़ा इंजेक्शन नी अछत हॉस्पिटलों में बेड नी संख्या अने स्मशान गृहों नी स्थिति ना मुद्दा ने गुजरात हाईकोर्टे सुओ मोटो जाहेरित नी अरजी गणी छे अने आ केस में केन्द्र तेमज राज्य सरकार ने पक्षकार तरीके जोड़वा आदेश आपी दीधो छे। आ मामले सवारे 11 वागे एटले के थोड़ी ज वार में हाईकोर्ट में सुनावणी करवामां आवशे। राज्य में कोविड-19 मैनेजमेंट में पण सरकारनी कामगीरी सामे गुजरात हाईकोर्टे सवाल उठाव्या छे। आ सुओ मोटो केसनी आजे चीफ जस्टिस ना वडपण वाली बेंच समक्ष सुनावणी थशे। गुजरात हाईकोर्टे राज्यनी वर्तमान स्थिति ने इमरजेंसी जेवी स्थिति गणावी छे। राज्य में कोरोनानी स्थिति अति गंभीर होवानुं गुजरात हाईकोर्टे तारण काढ्युं અને હાલની સ્થિતિને સુઓ મોટો ગણીને કેટલાક અવલોકનો કર્યા છે ત્યારે આજે ચીફ જસ્ટિસના વડપણવાળી બેચ આ સુઓ મોટોની સુનાવણી કરશે। સૌથી મોટા સમાચાર કોવિડ-19 મેનેજમેન્ટમાં સરકારના કામ સામે હાઈકોર્ટના સવાલ અતિ ગંભીર સ્થિતિ ગુજરાતમાં કોરોનાથી હાઈકોર્ટનું તારણ કોરોનાથી હાલ ગુજરાતમાં ઇમરજન્સી જેવી સ્થિતિ છે तो हाईकोर्टे गुजरात की स्थिति मुद्दे आकरू वलण दाखव्यू छे। राज्य में कोरोना की स्थिति अति गंभीर होवानुं गुजरात हाईकोर्ट नुं तारण हालनी स्थिति ने सुओ मोटो गणी केटलाक अवलोकनो कर्या छे त्यारे आज चीफ जस्टिस ना वडपण वाली बेच आ सुओ मोटोनी सुनावणी करशे। गुजरात मेडिकल कटोकटी ना आरे आवीने उभुं छे हाईकोर्ट ना अवलोकनो मीडिया में आवता समाचार वास्तविक स्थिति नो चितार असरकारक पगला न लीधा तो स्थिति जशे काबू बहार आ तमाम अवलोकनो छे। गुजरात में वधता कोरोना ना केस ने हाईकोर्टे नोंध लीधी छे जेनी सुनावणी जस्टिस विक्रमनाथनी बेंच करी। आ मामले सुनावणी दरमियान जस्टिस विक्रमनाथे कह्यूं के 6 एप्रिल 2021 ना दिवसे चीफ जस्टिस नी अध्यक्षता वाली बेंचे राज्यना वरिष्ठतम कायदाना जाणकारो अने अधिकारीओ जाणकार एडवोकेट जनरल અને કાયદાના જાણકાર સરકારી વકીલની સામે રાજ્યમાં કોરોનાના કેસમાં આવેલા ઉછાળા મામલે ચર્ચા કરી હતી। રાજ્યને કોરોનાના કેસમાં થતા વધારાની તપાસ કરવા અને તેને કાબૂમાં લેવા યોગ્ય પગલાં લેવાની વિનંતી કરી હતી। આ ચર્ચાની મીડિયામાં પૂર્ણ વ્યાપક રીતે નોંધ લેવામાં આવી હતી। એ વાતને 5 દિવસ થઈ ચૂક્યા છે। અખબારો અને ન્યૂઝ ચેનલો ડરામણી ઘટનાઓ દુર્ભાગ્યપૂર્ણ અને અકલ્પનીય બનાવો ઇન્ફ્રાસ્ટ્રક્ચરની મુશ્કેલીઓ ન માત્ર ટેસ્ટ પરંતુ પથારીઓ આઈસીયુ ઓક્સિજન સપ્લાય અને રેમડેસિવિર સહિતની જરૂરી દવાઓની ઘટતી ઉભરાઈ રહ્યા છે। જો આવી 1 કે 2 ઘટનાઓ હોત તો હું અવગણી શક્યો હોત, પરંતુ દેશવ્યાપી ફેલાવો ધરાવતા મીડિયા માધ્યમોમાં જે માત્રામાં અહેવાલ બતાવ્યો તેને અવગણી શકાય તેમ નથી। આ સમય છે કે કોર્ટની દરમિયાનગીરી કરવી જ પડશે। હું રજિસ્ટ્રીને નિર્દેશો આપું છું કે આને જાહેર હિતની નવી સુઓ મોટો અરજી નામે કોવિડ નિયંત્રણમાં અનિયંત્રિત ઉછાળો અને સંચાલનના ગંભીર મુદ્દાઓ કરવામાં આવે, જેમાં ગુજરાત રાજ્યને તેના મુખ્ય સચિવના માધ્યમથી ગુજરાત સરકારના આરોગ્ય સ્વાસ્થ્ય અને પરિવાર કલ્યાણ વિભાગને આરોગ્ય સચિવ, ભારત સરકારના ગૃહ મંત્રાલયના સચિવના માધ્યમથી કેન્દ્ર સરકારને, ભારત સરકારના આરોગ્ય વિભાગને તેના સચિવના માધ્યમથી પક્ષકાર તરીકે જોડવામાં આવે। તો આ સમગ્ર મુદ્દે અમારી સાથે જોડાઈ ચૂક્યા છે અતુલ। અતુલ, કોરોનાથી હાલ ગુજરાતમાં ઇમરજન્સીની સ્થિતિ અને એક બાદ એક જે રીતે હાલમાં હાઈકોર્ટ હવે દરમિયાનગીરી કરી રહ્યું છે અને તેમણે જણાવ્યું કે કેટલાક અવલોકનો પણ કરવામાં આવ્યા છે, શું છે વધુ અપડેટ? ખ્યાતિ, વાત કરીએ તો જે ગત સુનાવણી હાઈકોર્ટ દ્વારા હાથ ધરવામાં આવી હતી ત્યારે એડવોકેટ જનરલના માધ્યમથી સરકારને સીધો નિર્દેશ હાઈકોર્ટે કર્યો હતો કે હાલની સ્થિતિને જોતા જે રીતે કેસો વધી રહ્યા છે તે મુજબ લોકડાઉન જેવી સ્થિતિ હાલમાં ગુજરાતની અંદર જોવા મળી રહી છે અને જે રીતે મીડિયા દ્વારા સતત જે અહેવાલો પ્રકાશિત કરવામાં આવી રહ્યા છે તે મુજબ વાત કરીએ તો હોસ્પિટલની અંદર બેડ નથી, સતત મ્યુનિસિપલ કોર્પોરેશન હોય અથવા તો જિલ્લા પંચાયત હસ્તકની જે સત્તાધીશો હોય તેઓ સતત અલગ અલગ પ્રકારે બેડની વ્યવસ્થા વધારી રહ્યા છે, સિવિલ હોસ્પિટલ
हॉस्पिटल अमदावादी अंदर मात्र बात कर लिए तो 1200 बेड फूल थी चूकी है। आ तमाम जो अहवा सूरत अंदर बात करिए तो शमशान गृहनी पाड़ी तरफ एक गोडाउन बना आ प्रकार की परिस्थितियों से अथवा तो बड़ोड़ा अंदर बात कर दी तो केटली हॉस्पिटलों अंदर हाल में बेड नहीं तो दर्दियों खूब ज मुश्किल और कपरो समय हाल में चाली रो आ जोता राज्य सरकार ने जयरेप मीडिया तरफ थी पूछा है कि शू लॉकडाउन ने लैने सरकार कोई विचारणा कर रही है तरह सरकार द्वारा स्पष्ट न पड़ी देखे कि लॉकडाउन ने लैने अत्य कोईपण जातनी विचारणा नहीं चाली रही। सतत जो तबीबों से जो मीडिया साथ बातचीत कर रहा है तो तबीबों कही रहा है कि हाल में 14 दिवस ओछा में ओछू लॉकडाउन गुजरात अंदर लगवा पड़े तेवा प्रकार की स्थिति है। जे प्राइवेट हॉस्पिटल अंदर बात करिए अथवा तो जो टेस्टिंग सेंटर्स है आरटीपीसीआर बात करिए तो सतत कही रहा है कि खूब मोटी संख्या की अंदर आरटीपीसीआर पॉजिटिव दर्दियों सामने आ रहा है। आ तमाम परिस्थितियों अवलोकन हाईकोर्टे करू है और आ परिस्थितियों जोया बाद हाईकोर्ट है तेने सुवो मोटो लीधो है। जे सीजे अध्यक्षता हेठनी वड़पणनी आज सुनावणी हाथ धराई रही है तना पर समग्र राज्य की नजर है कारण के अत्यारे हाल में मोटी संख्या में तमाम शहरीजनों मानी रहा है कि राज्य सरकारे लॉकडाउन आपवू जोईए और खास कर जो लॉकडाउन न आपे तो जे वीकेंड कर्फ्यू है तेनी खूबज जरूरियात अत्यारे गुजरात अनेक जिल्लाओ राज्य शहरों अंदर जोवा मळी रही है परंतु राज्य सरकार कोईपण स्टेप अत्यारे हाल में नहीं लई रही और आज चिंता हाईकोर्टे गई काले पण व्यक्त करी है जेमा इमरजन्सी जेवी परिस्थिति होवानुं जे अवलोकन है हाईकोर्टे कर्युं छे। हाईकोर्टे केटलाक निर्देश जे आथी 3-4 दिवस 5 दिवस पहेलानी सुनावणी थई हती त्यारे पण हाईकोर्टे केटलाक निर्देशों राज्य सरकार ने आप्या हता एजीना माध्यमथी आ निर्देश आप्या हता अने एज दिवसे सांजे सीएम की अध्यक्षता में बैठक पण मळी हती जेमा एजी पोते उपस्थित रह्या हता परंतु जे चार शहरों छे तेनी अंदर नाइट कर्फ्यू हतो तेने वधारीने राज्य सरकारे 20 शहरों नी अंदर नाइट कर्फ्यू नो समय वधार्यो परंतु वीकेंड कर्फ्यू जेवी कोईपण योजना लईने सरकार सामे न आवी शकी तेनुं ज कारण छे के हवे हाईकोर्ट चिंतित छे टूंक ज समय में सुनावणी हाथ धराई रही छे अने तमाम राज्यना तमाम लोकोनी नजर हाईकोर्ट उपर छे अने हाईकोर्ट शुं निर्णय ले छे शुं निर्देश करे छे शुं तारण आपे छे ते हवे जो महत्वनुं रहेशे। जी बिल्कुल जोडायेला रहेशो अब्दुल। हालमां जे रीते समाचारो सामे आवी रह्या छे गुजरात हाईकोर्टमां सुनावणी शुरू थई चूकी छे सीजे विक्रमनाथनना वडપણવાળી બેચ હેઠળ કરવામાં આવી રહી છે સુનાવણી। અતિ ગંભીર સ્થિતિ છે ગુજરાતની અંદર કોરોનાથી ગુજરાત હાઈકોર્ટમાં સુનાવણી શરૂ કરવામાં આવી છે। આ સૌથી મોટા સમાચાર આપને જણાવી દઈએ કે હાલમાં સીજે વિક્રમનાથનના વડપણવાળી બેચ કરી રહી છે સુનાવણી। મુખ્ય જજે મીડિયાની કામગીરીને બિરદાવી છે જે સ્પષ્ટતા સાથે સચોટ સમાચારો બતાવવામાં આવી રહ્યા છે તેને લઈને તેમણે કામગીરી બિરદાવી છે। ગુજરાત હાઈકોર્ટમાં સુનાવણી શરૂ થઈ છે કેટલાક અવલોકનો પણ ખાસ કરવામાં આવ્યા હતા। અતુલ જોડાયેલા છે। અતુલ સુનાવણી શરૂ થઈ ચૂકી છે રાજ્યને કોરોનાના કેસમાં થતા વધારાની તપાસ કરવા ખાસ કરીને તેને જો વાત કરવામાં આવે કાબૂમાં લેવાના પગલાંની પણ વિનંતી કરવામાં આવી છે અને આ તમામ ચર્ચા મીડિયામાં પણ થઈ મીડિયાની પણ સરાહના કરવામાં આવી છે। હાલમાં સુનાવણી શરૂ થઈ ચૂકી છે। बिल्कुल ख्याति जी 24 कलाके पण सूरत नी अंदर जे स्मशान गृहनी जे हालत हती जे वेटिंग त्यां जोवा मळतुं हतुं खास करीने जे डॉम बनाववामां आव्यो हतो गोडाउन नी अंदर जे रीते कोरोना नी जे मृतदेहो हता ते मूकवामां आव्या हता ते अहेवाल जी 24 कलाके पण प्रसारित कर्यो हतो। त्यारबाद अमदावादना पण स्मशान गृहनी अंदर जे प्रकारे स्थिति छे कारण के सरकार द्वारा सतत जे डेथना आंकड़ा बतावामां आवी रह्या हता तेनी सामे जे साचा डेथना आंकड़ा छे ते पण जी 24 कलाके बतावानो प्रयास कर्यो हतो। अमदावाद होय सूरत होय के बरोडाना स्मशान गृहोथी जी 24 कलाकनी टीमे जे अहेवाल प्रसारित कर्या हता ते मुजब पण जो वात करिए तो जे सरकारी आंकड़ाओ सामे डेथना आवी रह्या हता तेना करता अनेक गणा जे डेथ छे ते पण सामे आवी रह्या हता। अने आज प्रश्न सीएम विजय रूपाणी ने ज्यारे पूछवामां आव्यो हतो त्यारे तेमणे स्पष्ट एक वात कही हती कि अलग अलग कलरना जे पेकेट्स छे तेनी अंदर जे मृतदेह छे ते मूकीने अंतिम संस्कार माटे मोकलवामां आवता होय छे एटले तमाम अंतिम संस्कार माटे जे कोविड गाइडलाइन अंतर्गत अत्यारे अंतिम विधि थई रही छे ते जरूरी नथी के कोविडना ज मृतदेह होय परंतु आ वातने लईने पण सोशियल मीडियानी अंदर खूब ज चर्चा जागी हती। त्यारबादथी पण जो सरकार आंकड़ाओ है डेथना पण आवी रह्या छे तेमां पण एक मोटो उछाळो नोंधायो छे। गईकाले पण 49 जेटला लोकोनी समग्र राज्यमां तेमनुं मृत्यु थयुं छे अने अत्यारे गुजरातनी अंदरनी वात करीए तो सतत 5000थी वधु केसो सामे आवी रह्या छे। म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन होय राज्य सरकार होय सतत कोरोना माटे जे बेडनी व्यवस्था छे ते करी रही छे बेड वधारवामां जरूर आवी रह्या छे परंतु सौथी महत्वनो मुद्दो छे के बेड वधारवाथी दर्दीओने सारवार नहीं मळे। जे स्टाफ छे ते स्टाफनी पण उणप छे खास करीने ऑक्सिजननी वात करीए तो ऑक्सिजन गईकाले केटलीक हॉस्पिटलोनी अंदर ऑक्सिजन खूटी पड्या हता ते प्रकारनी
परिस्थिति थी। अमदावाद नर्सिंग होम एसोसिएशन जो व्हाट्सएप ग्रुप है तेनी अंदर जो हॉस्पिटल धारक डॉक्टरों से एक बीजा की मदद मांगी रहा था कि अमरी पास बे थी त्रण कलाक में ऑक्सिजन खूटी पड़ से, मोटी संख्या में दर्द ऑक्सिजन पर है कोई मदद करो, ऑक्सिजन जो सिलिंडर्स है अमने पूरा पाड़ो। आ प्रकार की स्पष्ट चिंता व्हाट्सएप ग्रुपना मध्यम थी डॉक्टरों एक बीजा सामने पता व्यथा मूकी रहा था। सोला सीविल अमदावाद अंदर की बात करिए कि आ सारवा सीविल की बात करिए 108 एम्बुलेंस जारे दर्दी ने लई जाइ रही है त्या मोटी मोटी 108 की कतारों जोवा मळी रही है। आज 108 की जो एम्बुलेंस है जो त्यारे हॉस्पिटल पर पहुंचे त्यारबाद जो 15-20 मिनिट में दर्दी ने उतारी ने अन्य दर्दी ने लेवा जवा माटे नी जे व्यवस्था करवानी होय छे ते व्यवस्था करवामां पण 108 अत्यारे क्यांक ने क्यांक जे पोतानुं जे प्रदर्शन कही शकाय ते प्रकारे अत्यारे सेवा पण नथी लोकोने आपी रह्युं, कारण के बेडनी व्यवस्था हालमां जे छे ते सतत वधारवामां आवी रही छे, परंतु वेटिंग खूब ज मोटुं अत्यारे हॉस्पिटलनी अंदर जोवा मळी रह्युं छे। खानगी हॉस्पिटलमां सारवार लेवी होय तो अत्यारे लगभग 10-12 फोन कर्या पछी पण आईसीयू वेंटिलेटरनो बेड मेळवो खूब ज अघरुं थई रह्युं छे।